दोस्तों मैं एक्यूप्रेशर थेरेपी देवेंद्र कुमार। दोस्तों आज का जो मेरा टॉपिक है वो है टिनाइटस, यानी कि रिंगिंग इन ईयर। यदि आपके कानों में बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है, यदि आपको कानों से कम सुनाई देता है, या आपकी हेयरिंग लॉस हो रही है, या आपको सीटी जैसी आवाज़ आ रही है, तो मैं आज आपको बताऊंगा एक एक्यूप्रेशर का बेस्ट पॉइंट जिसके द्वारा आप ये सारी प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं। चलिए जानते हैं इसकी लोकेशन। तो गाइस, ये जो हमारा ईयर होता है इसको हम ट्रैगस कहते हैं, और ट्रैगस के थोड़ा से नीचे ये जो पॉइंट आता है ये आपका ईयर की प्रॉब्लम को ही ठीक करता है। आपको इस तरह से 2 से 3 मिनट आपको इस तरह से मालिश करनी है। पूरे दिन में आप 5 से 6 बार करिए, और इसी तरह से आपको इस तरफ भी करनी है। तो गाइस दोनों तरफ करेंगे तो आपकी ये प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।